Namaste friends, welcome to Art and Tarot. Man from the very beginning is looking for the ultimate freedom. Man is always looking for that perfect balance which will give him wings to fly, and also he is also looking to create the kind of a world which will give him whatever he wants. So man is actually on a journey to become a perfect human being. We are born as a human being, but just born as a human being is not enough. You have to earn it. You have to come to a stage where you can actually say that you are human. So it's a long process. And once you become human, human being in total sense, then you open up for the higher dimensions of life. And today we are going to talk about that person or that energy which each one of us is searching. And today in tarot we are going to talk about a very special card. It's called the Chariot. So let's go into the keywords first. The keywords are control, willpower, success, action, determination, self-discipline, balance, yin and yang, spiritual freedom. So what we see in the card is, let's go into the pictorial first. What we see in the card is that there is this male figure which has been shown with a wand in his hand, and there are castles which are behind him, and there is a curtain also which is behind him, which is made up of stars. On his crown there is a star. On his shoulders there are like two moons which are shown. On his chest there is the square. So everything has a meaning which we are going to go into detail later. And below we see these two symbols, the one with the wings and the other one which we are going to talk in detail. And we also see two sphinx. The one is black and one is white. So aaj hum baat karne wale hain chariot card ki. Aur chariot card jo hai wo apne aap mein ek bahut badi mystery bhi hai. Aur chariot card jo hai ek perfect symbol hai balance ka, एक ऐसी पोजीशन का जहाँ पे अगर आप अपनी लाइफ में पहुँचेंगे तो आपको वो जो सब कुछ चाहिए संसार में वो सब कुछ मिलता है. लेकिन मिलने के बाद एक नई यात्रा शुरू होती है और वो यात्रा है अध्यात्म की. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी स्टार्ट विद द नंबर 7, एंड हियर द नंबर 7 स्टैंड्स फॉर द मैस्कुलिन प्रिंसिपल. The 7 is a masculine principle, 8 is a feminine principle. So this card is a unity, you can say, between the Empress and the Emperor. The Empress card is 3 number, the Emperor card is 4 number. And when you combine it, it becomes 7. So it's a perfect balance of 3 plus 4, it makes you 7. And 7 is also known as a mystical number. And 7 in Kabbalah numerology, it is also known as the card of success. So let's start going into the deeper meaning of this card. So what we see is there are two sphinx, one is black and one is white, which signify the perfect balance between male and female, the yin and yang, the dark and white forces. And because of this balance, this person, this being has achieved whatever needs to be achieved in this world. So he's like somewhere, he's like sitting on the top of the world. And it is able to get anything, whatever he's looking for. So this aadmi ke saath ye baat hai ki ye aadmi jo hai is ek aise pedestal pe baitha hai apni life ke jisme isko jo milna tha sansar se wo mil chuka hai. तो अगर बाहर के संसार की बात करें तो वो सेटिस्फाई हो चुका है. और उसके सेटिस्फाई होने के साथ साथ
एक उसकी स्पिरिचुअल जर्नी भी शुरू हो गई है, जो कि बहुत एक ब्यूटीफुल एक एस्पेक्ट है। और स्पिरिचुअल जर्नी आपकी शुरू ही तभी होती है जब आपके मेल और फीमेल एनर्जीज जो हैं एक यूनिटी में आ जाते हैं, एक सिंक के अंदर आ जाते हैं। क्योंकि इसकी जो मेल और फीमेल एनर्जीज हैं वो एक सिंक में आ गई हैं, इसने जो अचीव करना था संसार में वो उसको मिल गया है, तो अब इसकी जो है एक अध्यात्म की यात्रा शुरू होती है। तो एक तरह से आप द कार्ड ऑफ चैरियट यू कैन ऑल्सो से इट्स अ कार्ड ऑफ इनिशिएशन, दैट ही इज एक्चुअली इनिशिएटेड इनटू अ स्पिरिचुअल जर्नी, दैट ही इज बीइंग ब्लेस्ड एंड हिज जर्नी हैज स्टार्टेड एंड द कैसल्स बिहाइंड इट एक्चुअली शोज दैट दिस पर्सन हैज़ लिफ्ट ऑल द रिचेस। इस आदमी ने अपने जितने जीवन में जो है जो एक रिचनेस है वो जी हुई है, ये कैसल जो उसके पीछे हैं वो इसको सिग्निफाई करते हैं। अब हम इस फिगर के पीछे देखते हैं, देयर इज दिस कर्टन ऑफ स्टार्स व्हिच इज एक्चुअली सिग्निफाइंग दैट ही इज रिच एंड पावरफुल एंड ऑल्सो ही इज पॉपुलर एंड वी सी अ स्टार ऑन हिज हेड, इट एक्चुअली सिग्निफाई द यूनिटी ऑफ फाइव एलिमेंट एंड देन वी सी देयर आर लाइक टू मून्स व्हिच आर लाइक which are on his shoulder, which symbolizes the wisdom which is coming to him through the moon, and it also stands for calmness. The wand which he is holding, he has the power which with which he can control anything. Ab hum thoda iske niche dekhte hain, to there is a symbol of feathers with a circle in between. This is a symbolical symbol of soul with wings. कि आपकी जो आत्मा है वो सदा के लिए जो है वो मुक्त है, तो वो एक सोल का सिंबल है। वो सोल को सिंबल के लिए वो आपको ये बता रहा है कि आप आत्मा को कैद नहीं कर सकते, आत्मा जो है मुक्त है। अब आप नीचे अगर देखेंगे तो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग सिंबल। हालांकि आप देखते हैं द कार्ड ऑफ चैरियट है, ये यूरोपियन कल्चर से जो है इसकी उत्पत्ति हुई है, लेकिन अगर आप इस सिंबल को देखेंगे तो आप ध्यान से आपको देखेंगे तो आपको दिखेगा कि ये सिंबल है शिवलिंग का। इट्स सिंबलाइजेस द परफेक्ट बैलेंस बिटवीन द मेल एंड फीमेल एनर्जीज। इट इज ऑल्सो सिग्निफाइंग लाइक द मेल एंड फीमेल एनर्जीज आर सिंकिंग टुगेदर। तो बहुत ही आश्चर्य की बात है कि यूरोपियन कार्ट के अंदर जो है हम एक शिवलिंग का जो है सिंबल देख रहे हैं। तो अगर आप इसके सर्च करेंगे तो आपको जो है शायद आपको शिवलिंग के नाम से ना मिले, लेकिन कुछ और नाम से आपको ज़रूर मिलेगा। लेकिन इसका मीनिंग जो है वो यही स्टैंड करता है, द बैलेंस बिटवीन द येन एंड यांग, द मेल एंड फीमेल। अक्सर जब मैं इस कार्ट को देखता हूँ तो मुझे जो है भगवद गीता के कृष्ण और अर्जुन याद आते हैं, क्योंकि भगवद गीता में जो कृष्ण हैं वो रथ चला रहे हैं और जो अर्जुन जो है वो पीछे बैठा हुआ है, जो है कृष्ण के हाथ में जो है कंट्रोल है और अर्जुन जो है वो पीछे सीट पे बैठे हुए हैं। कि जो एक सिंबॉलिकल मीनिंग है वो ये कि अर्जुन जो है वो मन है और जो कृष्ण है वो भगवान है, वो सोल है। तो पूरी भगवद गीता का सार यही है कि जो है आप अपना सारा भार जो है वो भगवान को दे दो और आप जो है पीछे सीट पे बैठ जाओ और उसको कंट्रोल करने दो, उसको चलाने दो घोड़े। इस कार्ड में भी कुछ ऐसे ही है कि दिस पर्सन इज सिग्निफाइड एज अ सोल एंड ही इज़ कंट्रोलिंग द माइंड, ही इज़ कंट्रोलिंग द कॉन्शियस एंड द अनकॉन्शियस फोर्सेस। क्योंकि सेवन जो है वो प्रिंसिपल है मैस्कुलिन का, तो इसका जो विल है इट इज़ आर्म विद नॉलेज। इसको वो सारी नॉलेज जो है संसार की जो है मिल गई है, जो मिल सकती है, जिसके कारण एक धोखा एक क्रिएट होता है इस आदमी की लाइफ में। धोखा वो ये है कि वो ये एक उसके अंदर मिथ एक उसके अंदर क्रिएट हो सकता है कि दैट ही इज़ एक्चुअली एनलाइटेंड, दैट ही हैज़ अचीव वॉट एवर ही वॉन्टेड टू अचीव। But what he has achieved not out of love, but out of fire and blood. बहुत difference हो जाता है। जो
अगर आप जो है बाहर के संसार को जो है पदार्थ के तल पे जो है अगर आप कॉन्कर करेंगे तो वो विक्ट्री इतने काम की नहीं है, वो विक्ट्री इतनी गहरी नहीं जाती, वो एज कम्पेयर टू वो विक्ट्री जो आपको जो है एक सेल्फ रियलाइजेशन दे, और सेल्फ रियलाइजेशन सिर्फ लव के थ्रू होता है, जब आप अपने आप को जानते हैं, जब आप अपने भीतर की यात्रा पे निकलते हैं। तो एक ऐसी एक पोजीशन आ गई है इस आदमी के जीवन में कि ही इज़ ऑलमोस्ट ही थिंक्स यू नो दैट ही इज़ एनलाइटेंड बिकॉज सब चीज़ें सही हो रही हैं, सब चीज़ें बैलेंस में हैं। तो आपको लग सकता है कि मैं पहुंच गया जो मैं चाह रहा था, जहां मैं जाना चाह रहा था, जो मेरी मंजिल थी वो मुझे मिल गई। लेकिन मंजिल का जो रास्ता है वो तो अभी शुरू हुआ है, एंड दिस इज़ अ परफेक्ट टाइम टू स्टार्ट द जर्नी व्हेन एवरीथिंग इज इन बैलेंस। सो जब भी चैरियट कार्ड जो है आपकी रीडिंग में आता है, चैरियट हमें जो है एक बहुत ही एक पॉजिटिव एक हमें एनर्जी के साथ हमें ये बताता है कि दैट यू आर एट अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेज इन योर लाइफ, दैट यू आर ब्लेस्ड एंड यू आर बीइंग गाइडेड विद पॉजिटिव फोर्सेस एंड इट ऑल्सो सेज दैट दिस इज़ अ वेरी ब्यूटिफुल टाइम टू गेट इनिशिएटेड इन टू अ स्पिरिचुअल जर्नी। अगर हम इसको लव के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो एक रिलेशनशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो इट बेसिकली इट इज़ पॉइंटिंग टूवर्ड्स अ यूनिटी वेयर मेल एंड फीमेल प्रिंसिपल आर मर्जिंग विच ऑल्सो सिग्निफाइज मैरिज। इसको अगर हम बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इट्स अ वेरी स्ट्रॉन्ग कार्ड विच मीन्स लाइक द मनी इज गोइंग टू फ्लो टूवर्ड्स यू एंड यू आर गोइंग टू हैव अ वेरी स्टेबल लाइफ। सो जब हम टैरो को देखते हैं उसके सिर्फ जो है ऊपर ऊपर के मीनिंग में मत जाइए, उसके गहरे तल में भी उतरिए कि वो कि कार्ड आपसे क्या कहना चाह रहे हैं। क्योंकि जो टैरो कार्ड्स हैं दे आर एक्चुअली मेड ऑन 3 लेवल्स, फिजिकल, मेंटल एंड स्पिरिचुअल। तो आप जिस स्टेज में होंगे टैरो जो है आपको उसी स्टेज की आपकी बात करेगा। दीज कार्ड्स आर वेरी स्पेशल, द राइडर वेट कार्ड्स आर वेरी स्पेशल टू, सो वेन एवर You see these cards, don't just jump into conclusion. Things which are looking like so simple, just don't get into the meaning of it. Try not to get into a conclusion, you know, that this is what it means. Wait and watch. This card speaks a lot. Every card speaks a lot. And it depends on you. The more you get ready, the more the card reveals to you. It's been 15 years of tarot reading for me, and every day I discover something new. Every day I feel, you know, like I still don't know, I still have to learn. So there is a constant learning which is happening. And with this learning, you also start realizing that one part of you starts saying, you know, like maybe I don't know anything. And that is how you start the journey of real knowledge. You don't know. And probably like whatever you have known, whatever books you have read, whatever knowledge which is sitting inside of you, sometimes it just feels like you don't know anything. And that is what I have also learned through my life, is that every moment you have to learn. Guru Nanak ji ki ek bahut ek kamal ki jo baat hai, unhone apne sanyasiyon ko bola ki wo Sikh hai. Aur Sikh jo hai sirf ek word nahi hai, Sikh actually word aata hai seekhne se. So it basically means a learner. So in true sense, a spiritual seeker, he is a Sikh on the same, and I wish everyone for you that you also embark on the same journey. Be a Sikh, be a learner. So this was my reading for you for the Chariot. I hope you enjoyed it. I'll see you in my next one. Thank you so much for watching. Namaste.